इसको मत पहले, यीशु का नाम में, यीशु का नाम में इनका breathing problem. In the mighty name of Jesus, I command every breathing problem to leave his body. In Jesus' name, I set his lungs free. In Jesus' name, I set his lungs free. In Jesus' name, I command the lungs to function normally. Every serpent spirit that has blocked his lungs, I cut it into pieces, burn it, and send it to the abyss in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, I command his breathing problem, 20-year breathing problem, to leave now. In Jesus' name, I bless him. In Jesus' name, I seal him for the kingdom. Amen. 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 चेक कीजिए। अब लगा अभी ठीक है? ठीक। ठीक है? सर अब एक बात कर सकता हूँ आपसे? आप ठीक है क्या? हाँ अभी ठीक है। ठीक कर देना। ठीक है। 20 साल का, कितना साल था ब्रीथिंग प्रॉब्लम? 20-22 साल हो गए। दिखाइए वो वाला। ये पंप मिलता था मुझे सरकारी। हर दिन का कितना बार करते थे? ये 4 बार करते। 4 बार करते। अभी 400 रुपए का है ये। 400। माय गॉड। अभी कैसे है? अभी ना अभी सही है। सही है। कितना साल था? मैं यहाँ 20 साल था। ओके। अकेडमी में 50 साल हो गए मुझे रहते हुए। ओह ओके। मैं बहुत पुराना आदमी। 50 इयर्स हो गया अकेडमी में। ओके, बोलिए यीशु धन्यवाद। यीशु धन्यवाद। मेरा पावर नहीं, यीशु का पावर। बोलिए यीशु धन्यवाद। यीशु उधर धन्यवाद। इनका बात यीशु धन्यवाद। यीशु धन्यवाद। ओके, थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। हाँ।